ये था हम लोगों का स्टे कल रात का और आज रात का भी रहेगा। ये भी स्टे है जो डॉर्मेट्री है जुको का, और हम लोग यहाँ नीचे से विचार के ऊपर आए हैं। और ये है हेलीपैड जुको का, जो पता नहीं कब यूज़ होता है और कौन करता है, बट डेफिनेटली मैं यहाँ से जाने के बाद पता करूँगा यहाँ इसका प्रोसेस क्या है। आपको दिखाता हूँ हेलीपैड। रहा हेलीपैड, और इधर ही है नीचे क्रॉस जहाँ पे भी हम लोग जाने वाले हैं।